क्या आपको मालूम है कुछ जानवर फिजिक्स भी जानते हैं और सिर्फ जानते ही नहीं बल्कि अप्लाई भी करते हैं। मिलिए माउंटेन गोड से, जो अपने एंगल और चट्टानों पर ग्रिप का ध्यान रखते हुए तकरीबन 19 डिग्री के चट्टानों पर चढ़ जाती हैं और सिर्फ चढ़ती ही नहीं बल्कि दौड़ भी लगाती हैं। नेक्स्ट है पोलर बेयर। आपको लग रहा होगा ये भालू मस्ती करने के लिए लेट रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दरअसल ये सरफेस टेंशन का फार्मूला लगा रहा है। इस भालू को मालूम है कि बर्फ कमजोर होने पर लेट कर सरफेस एरिया बढ़ जाता है, जिसके बाद ठंडे पानी में बगैर डुबकी लगाए बर्फ को पार किया जा सकता है।